हे गाइस, द अल्टीमेट चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है आदित्य। तो दोस्तों, हमारे आज के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं कि अगर जिनके पास डॉग है वो कुछ ज़्यादा एग्रेसिव है तो वो किस वजह से एग्रेसिव है और उसकी एग्रेसिवनेस को कम करने के लिए हम क्या क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों, जितने भी डॉग ओनर्स हैं उनके सभी के डॉग्स तो एग्रेसिव नहीं होते, बट कुछ ऐसे डॉग्स होते हैं जो एग्रेसिव बन जाते हैं। बचपन में कोई भी डॉग एग्रेसिव नहीं होता और धीरे धीरे टाइम जब बढ़ता रहता है उसकी थोड़ी बहुत एग्रेसिवनेस बढ़ जाती है। किसी के डॉग काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली होते हैं और किसी के नॉर्मल होते हैं जो कि लोगों के साथ भी इजीली मिल लेते हैं और ज़रूरत पड़ने पे उनके ऊपर बात भी करते हैं। और कुछ ऐसे होते हैं जो घर वालों के ऊपर भी और दूसरे लोगों के ऊपर भी बात करते हैं या फिर कभी कभार काट भी लेते हैं। और ऐसे डॉग्स अगर घर में रहते हैं तो जो उनके ओनर है उनको भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। अगर घर पे कोई बंदा आए या फिर घर में कोई फैमिली मेम्बर आए तो उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है कि कहीं उनका डॉग उसे काट ना ले, जिस वजह से वो उसे दूसरे रूम में रख देते हैं या फिर टेरेस में रख देते हैं या फिर किसी जगह पे बंद कर देते हैं। तो ऐसा होता क्यों है? क्यों कुछ डॉग एग्रेसिव बन जाते हैं जबकि उन्हें नहीं होना चाहिए? बचपन में जब आप उनको एज अ पपी घर लेकर आते हैं तब तो वो सभी के साथ काफ़ी फ्रेंडली होते हैं, घूमते हैं फिरते हैं, किसी को ज़्यादा बाइट नहीं करते। लेकिन जैसे जैसे वो धीरे बड़ा होने लगता है तो इसकी ऐसी आदत क्यों बन जाती है कि वो हर किसी को बाग करता है और हो सके तो कभी कभार काटने के लिए भी दौड़ जाता है। तो इसका सबसे मेन रीज़न और सबसे सिंपल रीज़न ये है कि बचपन में आपने उसे अच्छे से सोशलाइज नहीं किया या फिर उसको अच्छे से लोगों से नहीं मिलवाया। हाँ, कुछ लोग ये भी बोलेंगे कि हमारा डॉग जब छोटा था तब वो सभी के साथ खेलता था, सभी उसके साथ हंसी मजाक करते थे, लेकिन जब वो धीरे धीरे बड़ा हो गया तो वो क्यों अग्रेसिव हो गया? तो इसके पीछे मेन रीज़न ये है कि डॉग की ब्रीड भी कभी कभार मेन रोल प्ले करती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल थोड़े एग्रेसिव रेपुटेशन वाले डॉग्स हो गए जिनको लोग खतरनाक मानते हैं, जैसे कि रॉटवाइलर हो गया, डॉबरमैन, पिटबुल या फिर दूसरे मैस्टिफ टाइप के डॉग ब्रीड्स जिन्हें देख के लोगों को लगता है कि हाँ ये काट लेंगे। और जब हमारा पपी धीरे धीरे करके बड़ा होता है तो कभी कभार वो किसी पे गलती से भौंक देता है या फिर हल्का सा पपी बाइटिंग कर देता है, तो हमें लगता है कि हाँ हमारा डॉग इस ब्रीड का है, इस वजह से इसने इसको बाइट किया, जिस वजह से हम उसे लोगों से और अपने फैमिली फ्रेंड से थोड़ा दूर कर देते हैं और सोशलाइजेशन वहीं पे ख़त्म हो जाती है एक तरीके से। कुछ लोग अपने डॉग को हमेशा लीश में बांध के रखते हैं या फिर एकदम उन्हें अकेले किसी एक रूम में बंद करके रखते हैं, जिस वजह से डॉग को भी ये लगता है कि वहाँ पे मेरी फैमिली इंजॉय कर रही है, लोगों के साथ मिलजुल रही है और मुझे यहाँ पे अकेले बंद करके बांध के रखा गया है। तो हमेशा बंधे रहने से, हमेशा अकेले रहने से उनको चिड़चिड़ापन हो जाता है, जिस वजह से वो काफ़ी एग्रेसिव बन जाते हैं। और ये रियल फैक्ट है, ऐसा बहुत से डॉग्स के साथ देखा है मैंने। तो ये तो बात हुई ह्यूमंस की, लेकिन दूसरे डॉग्स का क्या, जो स्ट्रीट डॉग्स होते हैं या फिर दूसरे लोगों के डॉग्स होते हैं, रिलेटिव्स के। तो मैं आपको पर्सनली बताऊँ तो मेरा जो डॉग है टॉम, जो कि सबसे बड़ा है, तो उसको पहले दूसरे डॉग से मिलना उतना अच्छा नहीं लगता था, चाहे वो स्ट्रीट डॉग्स हो या फिर किसी और का डॉग हो। बट मेरे घर के नीचे जो स्ट्रीट डॉग्स है वो मुझे जानते हैं, हमारे फैमिली मेम्बर्स को जानते हैं। तो जब मैं टॉम को पार्क में नीचे घुमाने के लिए लेके जाता था तो मैं उसे खुला छोड़ देता था। तो होता ये था कि वो स्ट्रीट डॉग्स टॉम से मिलने के लिए एकदम बेचैन रहते थे और वो पार्क में घुस आते थे। और तब मुझे लगता था कि अरे ये अंदर क्यों आ गए, टॉम इनको काट लेगा ये वो, बट ऐसा नहीं हुआ। टॉम ने उनको स्मेल किया और कुछ देर तक वहाँ पे रुका, लेकिन काटा नहीं और वो टॉम अपना घूमे जा रहा था और वो स्ट्रीट डॉग्स भी अपना घूमे जा रहे थे। फिर ऐसे करते करते धीरे धीरे उनमें दोस्ती बढ़ने लगी। फिर उन डॉग्स के बच्चे हुए और उनके भी बच्चे हुए। तो टॉम ने सभी को बचपन से देखा है, इसलिए टॉम सबको जानता है, इसलिए उनको कुछ करता नहीं है। बट आपके घर के नीचे जो आसपास के डॉग्स है, अगर आप उनको अपने डॉग से मिलवा रहे हैं तो मेक श्योर कि वो डॉग्स जो स्ट्रीट डॉग्स है वो आपको अच्छी तरीके से जानते हो, वो तभी आपके साथ और आपके डॉग के साथ अच्छे से बिहेव करेंगे। खैर, अगर आपका डॉग भी दूसरे ह्यूमंस को, मतलब आपके रिलेटिव्स को और फ्रेंड्स के ऊपर बाग करता है, तो मैं तो सजेस्ट करूँगा कि वो ज़्यादा एग्रेसिव नहीं है, मतलब किसी को काटता पीटता नहीं है, तो उसे घर में खुला छोड़ दीजिए। वो बस उनको स्मेल करेगा, ज़्यादा कुछ नहीं करेगा। और अगर उसको काटता है तो धीरे धीरे करके आप उसको उसके पास लेकर जाइए और थोड़ा सा मिलने दीजिए, जान पहचान होने दीजिए। फिर उसके बाद धीरे धीरे आप खुद ही देखेंगे कि वो अगर खुला भी रहता है, घर में घूमता है, तो वो आपके घर में आए हुए उन गेस्ट को या फिर रिलेटिव्स वगैरह जो भी है उनको कुछ भी हार्म नहीं करेगा।
तो गाइस, अगर आप डॉग से रिलेटेड और ऐसे कंटेंट देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और वो साइड में बेल आइकन ज़रूर दबाएं, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें इस वीडियो पे। थैंक यू।